ये अपना एडवर्ड का एमसीपी है, इसका मॉडल नंबर है सीगा 270। ठीक है, ये जब भी हम लोग ऐसा पुल करते हैं तो एमसीपी चालू हो जाता है। ठीक है, इसको रीसेट करेंगे तो ऐसा दबाएंगे तो रीसेट नहीं होगा। इसको रीसेट करने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, ये ऊपर से स्क्रू है, इसको ऐसा घुमाएंगे तो ये यूनिट बाहर की तरफ आ जाएगा। ये यूनिट जब बाहर आ जाएगा तो इसको हम लोग को नीचे की तरफ बटन दबाना है, फिर हमको इसको लेके आना है, फिर यहाँ पे बंद करना है। इसको ऐसा बंद करेंगे, उसके बाद फिर पुश करेंगे, ये वापस से लॉक हो गया। ये स्प्रिंग टाइप का रहता है स्क्रू, खाली इसको स्प्रिंग टाइप में ऐसा घुमाएंगे तो खुल जाएगा। ठीक है, और वापस इसको पहले, लेकिन इसको ये अंदर की तरफ करना है, उसके बाद ही इसको अंदर ऐसा